हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। आज की हमारी रेसिपी एक ब्रेकफास्ट की रेसिपी है जो कि बहुत ही नई, टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी है। आप इसको पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में, और अपने एक सुझाव भी हमें कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि एंड में जो ट्विस्ट है ना, उसको देखने के बाद आपको सच में लगेगा कि रेसिपी बहुत ही नई और बहुत ही डिलीशियस है। इस लॉकडाउन में आप घर से बाहर नहीं जा रहे और टेस्टी खाना नहीं खा पा रहे, तो आप घर में ही बनाइए बहुत ही नई और टेस्टी डिलीशियस रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। साथ में अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी हिट करिएगा, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक पैन को गैस पर गर्म होने रख देना है और इस पैन में हम डालेंगे 3 से 4 टेबलस्पून के करीब में ग्राउंड नट यानी कि मूंगफली के दाने, और इनको हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से रोस्ट करना है। कच्चापन ख़त्म होने तक अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो देख सकते हैं आप, जो मूंगफली है वो रोस्ट हो चुकी है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इनको निकाल लेते हैं प्लेट में और ठंडा कर लेते हैं। तो ये देखिए नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गया है, ये बिल्कुल भी गर्म नहीं है। तो हमें इसको डाल देना है एक मिक्सचर जार में। तो हम इनको डाल देते हैं जार में। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया के पत्ते आधे कप के करीब में। आप चाहे तो पुदीने के पत्ते भी इसमें ऐड कर सकते हैं टेस्ट बढ़ाने के लिए। 2 हरी मिर्च ले लेंगे, अगर तीखा ज़्यादा खाते हैं तो 3-4 डाल सकते हैं। 1 टेबलस्पून के करीब में रोस्ट किया हुआ धनिया के बीज लिए हैं मैंने। आप इसको पीनट के साथ में भी रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास रोस्ट किया हुआ था, इसके लिए मैंने इसको अलग से डाल लिया है। 4 से 5 लहसुन की कलियां डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप करें। और अब हमने यहाँ पर इमली को पानी में भिगो के रखा है। मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच या 1 छोटी चम्मच के करीब में डाल देंगे। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अगर आपके पास इमली नहीं है तो आप उसका पल्प भी डाल सकते हैं, या फिर पल्प की जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब हम इनको बिना पानी का बिल्कुल दरदरा सा पीसेंगे। सिर्फ 2 या 3 बार हम इनको चर्न कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप, मैंने इनको दरदरा सा पीस लिया है, यानी कोई भी चीज़ साबुत नहीं है। उनके 2 या 3 टुकड़े इस तरीके से हो गए हैं, आप देख सकते हैं। बिल्कुल दरदरा सा पीसा है और पानी बिल्कुल भी नहीं इसमें ऐड करना है। तो हम इनको रख लेते हैं साइड में थोड़ी देर के लिए। अब लेना है एक बड़ा सा बाउल और बाउल में हम डालेंगे उबले हुए आलू। यहाँ पे मैंने 3 बड़े साइज़ के आलू लिए थे और उनको मैंने उबाल करके अच्छी तरीके से मैश कर लिया है। इसको मैश करना अच्छे से ज़रूरी है। आप चाहे तो ग्रेटर की मदद से ग्रेट भी कर सकते हैं। तो हमने इनको बाउल में डाल लेना है और अच्छी तरीके से इस तरीके से मैश कर लेना है। कोई भी बड़ा टुकड़ा नहीं होना चाहिए आलू का, इसका ध्यान रखें। अब हम इसमें डालेंगे मैदा या फिर कॉर्नफ्लोर लेंगे। मैंने यहाँ पर 2 टेबलस्पून के करीब में मैदा डालना है। आप कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं या फिर चावल का आटा भी डाल सकते हैं। अगर कुछ नहीं है तो 2 टेबलस्पून गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं। अब डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, 1/4 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ले सकते हैं। आप चाहे तो काली मिर्च का पाउडर भी ले सकते हैं। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे पिसी हुई चीनी आधी छोटी चम्मच और थोड़ा सा तेल, जिससे कि हम इसको मिलाएं तो हाथों में चिपके नहीं। 1 छोटी चम्मच या आधी छोटी चम्मच ऑयल डाल देंगे और अब हम इनको अच्छी तरीके से गूँथ लेंगे, जैसे हम आटा गूँथते हैं ना। बस पानी ना मिलाएं इसमें, अच्छे से बस इसको बाइंड कर लें। तो ये देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है और इनको बढ़िया से हमने बाइंड कर लिया है। अब हमें इनको इक्वल पार्ट्स में बांट लेना है। इस तरीके से मैं इसको छोटे छोटे बॉल्स की तरह बना करके रख लेंगे, इस तरीके से। तो सबको हम यहाँ पर छोटी छोटी लोइयाँ इस तरीके से बना करके रख लेते हैं। लोइयाँ सारी बना करके तैयार कर ली है। अब हमने यहाँ पर ग्राइंड किया हुआ जो मसाला तैयार किया था उसको हमें एक बाउल में डाल लेना है और इसमें हम कुछ चीज़ें मिलाएंगे। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ही सूखा है, बहुत ही गीला नहीं है, हमने इसमें पानी का यूज़ नहीं किया था। तो अब हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे 2 टेबलस्पून के करीब में और इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो आप प्याज लहसुन ना डालें। प्याज डालने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 से 2 टेबलस्पून के करीब में सेजवान चटनी। ये होममेड सेजवान चटनी है और इसकी रेसिपी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, आप वहाँ से जाकर वीडियो देख सकते हैं। मार्केट से भी बहुत ज़्यादा बेहतर और
टेस्टी मैंने सेजवान चटनी की रेसिपी डाली है, आप वहाँ से देख सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे सेजवान चटनी को इस मिक्सचर में। तो ये देखिए यहाँ पर सेजवान चटनी को मैंने अच्छे से मिला लिया है और ये स्टफिंग हमारा बहुत ही टेस्टी सा बन के तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब हमने जो आलू की छोटी छोटी लोइयाँ बना करके तैयार की थी, थोड़ा सा हाथों पे ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेंगे ताकि जो आलू है वो हाथों में चिपके नहीं, और इनको इस तरीके से कटोरी के जैसे हम शेप देंगे और इसमें ये स्टफिंग हम डालेंगे। 1 छोटी चम्मच या फिर 1.5 छोटी चम्मच हम डालेंगे, बहुत ज़्यादा स्टफिंग भी नहीं भरना है। और बढ़िया से इनको सील कर लेना है ताकि ये कहीं से भी टूटी फूटी ना हो। इस तरीके से रोल कर लेना है और थोड़ा सा चपटा कर लेंगे, टिक्की का शेप दे देंगे, आप देख सकते हैं इस तरीके से। ये बिल्कुल तैयार है। इस तरीके से हमें सारी लोइयों को इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेना है। तो हम तैयार कर लेते हैं। ध्यान रहे स्टफिंग हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। तो ये देखिए सारी टिक्कियों को मैंने भर के तैयार कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर लिया है 2 से 3 टेबलस्पून के करीब में मैदा, और मैदे को हमें ये जो टिक्कियाँ हैं इनके ऊपर इस तरीके से कोट करना है ताकि इनको कुक करते समय ये पैन में चिपके नहीं। बस हल्का हल्का सा कोटिंग कर लेना है और एक्स्ट्रा मैदा को झाड़ लेना है, हमें ज़्यादा नहीं रखना है। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई में तेल को बढ़िया से गरम कर लिया है और अब हम इसमें एक टिक्की इसमें डाल देंगे। थोड़ी देर के बाद हम इनको टर्न करके चेक करेंगे, ये चिपक नहीं रहा है, तो बाकी की टिक्कियाँ भी हम इसमें एक एक करके डाल देंगे। एक साथ में बहुत ज़्यादा नहीं तलना है हमें, नहीं तो वो उलटते समय प्रॉब्लम करेगा। तो हम यहाँ पर एक साथ में 3 टिक्कियाँ डाल देते हैं और फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। तो अब हम इनको टर्न कर लेते हैं और आप देख सकते हैं हल्के हल्के से गोल्डन होने लगे हैं। तो अब हम इनको बढ़िया से क्रिस्पी होने तक तलेंगे। तो देख सकते हैं आप थोड़ी देर में ही ये अच्छे तरीके से क्रिस्प हो गया है। तो हम इनको किचन टॉवल पे निकाल लेते हैं ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकल जाए, और बाकी के टिक्कीज भी हम इसमें डाल करके सेम तरीके से तल लेंगे और उनको सुनहरा और क्रिस्पी कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप ये बिल्कुल क्रिस्पी है बाहर से और बहुत ही सॉफ्ट है अंदर से। बट लास्ट में आप ज़रूर देखिएगा, इनको सर्व करने का एक अलग तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ और उसको देखकर आप ज़रूर बोलेंगे कि सच में बहुत यमी रेसिपी है। तो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो देख सकते हैं आप जो टिक्की है वो बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है और बहुत ही टेस्टी है। अंदर जो हमने स्टफिंग डाला है उससे इसका स्वाद और भी बढ़ गया है। आप इसको लाल चटनी के साथ या फिर हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, टी टाइम स्नैक्स के तौर पे। बच्चों को भी खाने में बहुत ही पसंद आता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक और शेयर करिएगा और अपने सुझाव में कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा। मैं आपको एक और तरीका बताती हूँ इसे सर्व करने का। हम ये टिक्की को बीच से इस तरीके से चाकू की मदद से काट लेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं स्टफिंग कितना यमी है कि देखिए। तो हम इनको डाल लेते हैं एक प्लेट में और इसके ऊपर हम थोड़ी सी मीठी चटनी या फिर आप चाहे तो हरी चटनी भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे। थोड़े थोड़े बारीक कटे हुए प्याज भी हम इसमें डाल देंगे इसके ऊपर इस तरीके से। और अब बारीक और पतले वाले जो सेब आते हैं ना वो हम इनके ऊपर इस तरीके से स्प्रिंकल करेंगे। आप चाहे तो इसमें टमाटर और दही भी इसके ऊपर डाल सकते हैं, हरी चटनी भी डाल करके सर्व कर सकते हैं। तो लीजिए ये बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं खाने में कितना मज़ेदार लगता है ये। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, उनको खाने में बहुत मज़ा आने वाला है इस रेसिपी को देखकर। और डेफिनेटली आपको ये वीडियो भी बहुत पसंद आएगा होगा। तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और ये रेसिपी बना करके एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही और भी एनर्जेटिक रेसिपीज़ के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ में बेल आइकन को भी हिट करिएगा, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड
करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। आप मुझे यूट्यूब के साथ साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वहाँ पे भी ये वीडियोस देख सकते हैं। कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ अगली एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय।